हर महीने पेड़ काटने के 60,000 मिलते हैं ना। फिर मैंने अपनी एक किडनी भी बेच दी, उससे 12 लाख मिले। दाएं आंख के मिले 3 लाख। मैंने तो अपना एक अखरोट भी बेच दिया। कितने मिले थे उसके? शायद 1 लाख भी नहीं मिले। इस सब के बाद भी मुझ पर करीब 3,80,00,000 येन का कर्जा है। तेरे शहर घूमदे गड्डी नीवी जी करा के भाई इंच दे पवा के, पैर घूमदे तेरे शहर